बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर के सफ़ेद बाल काले करने के लिए आपने लेने हैं 4 से 5 अदद बादाम और आपने इनको 2 घंटे के लिए भिगो देना है। 2 घंटे के बाद आप इनका छिलका उतार लें और किसी बर्तन में निकाल लें। फिर आपने सिर्फ 1 दाना काली मिर्च का लेना है और 1 चम्मच आपने लेनी है मेवा की। आपने इन सारी चीज़ों को चाहें तो ग्राइंड कर लें, वरना वैसे ही मज़े लेके सुबह निहार मुँह रोज़ाना खाएं। इंशाअल्लाह ताला कुछ ही अरसे में आपके बाल काले होना शुरू हो जाएंगे। अल्लाह हाफिज़।